फ्रेंड्स, ये देखिए मेरी पिंक वाली मॉर्निंग ग्लोरी जो कि उग आई है। मैंने इसमें बहुत सारे शीड्स डाले थे, लेकिन उसमें से एक ही शीड ये निकला है, वो भी शायद बारिश की वजह से। आपको पता है कि मेरी पर्पल वाली जो मॉर्निंग ग्लोरी थी, जो इसके बराबर में लगी है, जो सूख चुकी है, ये पूरी ही सूख चुकी है। मैंने इसके बहुत सारे वीडियो और शॉर्ट्स डाले थे, देखिए कितनी ज़्यादा थी और बहुत अच्छी फ्लावरिंग इस पर होती है, बहुत फूल खिलते थे। तो मॉर्निंग ग्लोरी मुझे बहुत अच्छी लगती है। मेरे पास पिंक और पर्पल दोनों थी, बट अब मेरे पास है तो दोनों, लेकिन जो पर्पल वाली है वो बहुत छोटी है, पता नहीं वो होगी कि नहीं होगी, उसके कटिंग से ही होती है। और पिंक वाली को मैंने अब ये ग्रो कर लिया है, तो मैं इसे बहुत अच्छे से रखूँगी। और आप भी इसको लगाएं, बहुत अच्छे फूल होते हैं, बहुत बड़े बड़े फूल आते हैं। तो बस थोड़ी सी इसकी केयर करनी पड़ती है ज़्यादा। और अब ये आ गई है तो मैं इसका ध्यान रखूँगी।